कुंदा ना बाबू दिन केटला আছে दिन আছে না আচ্ছা কিতলো দেম আছে ও মামা পক্কা দিন আছে पक्का दिमाग उसने आमचं काय खूप तिकाल देव बिती आहे নাই না বাবু বিয়া হইলা আছে পেটি আছে हून के फिर आम्ही काय करू आम ना ये दे। चेक दिसे काय तेबे नदी पक्का हर बोलला ना बोले सिरा गुना गुनी की जान आज ये अंदाज बोलते रे एता खा कोण फिरा के कोणी गुन्या का मी ना जानू ना इतना बाबू असं करा हाँ हाँ तर मी तारी दीदी पाटील फोन लगा उनके बोलतो गंडवाल का गगर ये दे असं करा कसं करत राय आमर लिखी लगे नंबर আছে जा लिखी नंबर मागो चिता जातो कोण लिखा गेले अच्छा चिता गुलाब वाटले चिता है सब नंबर के मांगा सब नंबर की मागा हे ते सारो हे मला कानू हे ते हुलिया सत्रिके ऐ सत्रिया है सत्रिया नाले हुन के लाइन मारे सब सत्रि मन के गोटी बेटी होने से का सत्रि मन जुबान होला असर गुटा होय चिता माय दूरबीन बाटले चितात राय अच्छा चिता ए बुबु मोनात ए सारी मोनात कायले ए इतनी होय दे पुलजुडा दिली तेले तो होय म्हटले कम कुडा कुडा तो पुलजुडा देखू मामा नाक के चिता जानता हाले हो देख का मामा ना गोजिया मामा नाक गोजा से सोय गोरेलून पट्टीकडून जातो होता ए इतनी आहे मामाचं नाक अरे बेटी बेटी ना एक बराबर मेरा लियो आले लेखी देश देखी लेखी एदा बताया मौके जट के देश एदा बताया ऐसा के डोया नवा जट के देश एदा बताया देश लेखी एदा बताया देश नाल मोय देवा एदा बताया आले एदा जट के दे लेखी विटामिन जो फोन नंबर में लगा हुआ है एदा अब देश एदा बताया मौके पास रिस लग हुआ है कहाँ है अच्छा देश लेगी मौके देवास की देश लेखी सांग एदा बताया एक दिन महिना मोय एदा बताया सांग लेखी मौके नाके पोसना फुटले पास तू ही नहीं सकती आले एदा बताया ठीक आले हाँ 60 62 62 आगे 2 3 XYZ और आगे दुटा नो दुटा नहीं क्या है दुटा ना लगा देता ना अलग लगा तो के लगा दी अरे निकाली दीदी और कान फूटी जाए थे आता का क्यों सुनुक ना होए अच्छा लगा नी अच्छा लगाते रहे हो कटली काले और मिताली दीदी काय बाटा पाटी गलाय का साड़ू पेरू देश तक फोन ना उठाए थे अच्छा लगा नी ए साड़ू किड़ टावर नहीं आए हो टावर कब उठेगा रोज मस्त 4-5 का लो आज तो पूरा 12 खाना से 1 दर्जन हल अच्छा ये था हो गए हो साड़ू तब वो सुन मतलब
कोण तो ढीला ढीला पिलो लगा सूट सोकली खाईत बोलले चले की ना ए चिले का मना ढीला पेट पिला है कसं ना शिवमन रातभर समोसा बोजा खाल्ला उठला आहे आप जिस नंबर में डायल करना चाहते हो वो बात आपस में व्यस्त है। तुम के खाए वैसे हो ठीक दिखाओ पड़ला उठा जिस नंबर में कॉल करे वो बाटा तुम जो बूट लो कान ने जिंदरा बूट लिस्काले आओ मेरे मिला आओ लगावी ए साड़ू ओए खाया सांगे से हो अरे कान ने सुना हां आप जिस नंबर में डायल करना चाहते हो वो कोपड़ा का में बिजी है। सुन का सुनो ऐसा हो जिस नंबर में कॉल कर रहे हो कपड़ा काटने बैठते है बोले साड़ू तुम तो नाक पाट ले नहीं सुना मोहे दा आई पाट ले सुनो आई सुन आले उठे काले हेलो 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 मुंडे परिवार चलो हेलो मिताली दीदी कौन है बोलिया मुए ते कौन अरे बोला मुंडे परिवार काटो रोनी उन्हीं बोले कौन उन्हीं मैं दिक्कत दर्शन रही ओनी तीन पुलिया के जीतून दूसरा पुलिया भेज गया अच्छा कितना काया मोय डोया है मोय डोया डोया ओ कौन दिल बोल गया मोय हो ए दीदी आप खबर मगर नहीं हां फोटो खनवाले की लिसे हां हो काय देवा से वो कैसे फोटो खनाए देख के देख ले फोटो स्टाइल अभी उन गाड़ी बिता कर काय सोया बोया के काय जा दिला मन का उन्हीं से दिखा रहे मने जटिया दीदी जो क्या दीदी निर्भर करो ऐसे 8 दिन ओली बाटा बोई ना जून खाना पीना बंद पूरा बंद ओली बोले ये दे डोया अरे क्या किया पोटोटी नहीं आया जी ओ कौन लगे मैं ओए रोड ले जान गया ये रोड बोले का आए सड़क लगे सड़क लगे कौन नंबर से सड़क है आई मेन नंबर पे सड़क हाँ ओ ऐसे दीदी हां सूजा सूजी बोला नहीं सुजान सुजान ओ दोनों आन कोच को सब साथ में मैं खड़ा है से ठीक है हाँ ठीक है अच्छा क्यों रहते वे ओ गुड नाइट हाँ ओके गुड नाइट बोले सुन ली जाए ओ ठीक है दीदी क्या ओ
सांगा ला दीदीला ए दीदी तुमच्याकडे कोणी बुवारी केली असेल आता सांगा ए दीदी ती पेटी असेल सांगितच नाही मी ए दीदी काय आहे आले दीदी मोके बोल लिखून देश नहीं तो काय मोठी काय ए ते दीदी कौन तुला लो लाइक कौन रहे लिखून देश नहीं तो मोठी खाया हाँ बाइल रोले दाम से लिखून दे तू के बोल 4 आना दे दे मैं 5000 दे दे तुझे मोठी खाया किराया वाला कुछ सारे कुर्सी दे तक पेट पे जीप का बनेगी नहीं लिखून देश नहीं दीदी तो मोठी खाया आंटी ने बाटा भी कोशिश किया पेट फूला पूरा बंद नहीं लिखून दे तो मोठी खाया तो काय लिखते मग सर गेली सर काय लिखते चिंता या लिखून दे काय चुवाई काय सर तू ए दीदी काय आहे तू भी आवलीस कसा हो किती साल एक साल एक साल पिला दिला असं मी आता करते तू के पिला दिला रे अरे बोलाय के सांगायचं ए बोलाय अरे वाट ए दीदी जा या होताल बस जा पास आम चला गाव हम आज तीन तक ने सांग होय सारो जा तोरे मोठी खा किडा किडा कोणाला फोन लावले मोय आहे काय बोलते काय बोलत रे हॅलो किती लगन ट्राय मिस कॉल देखली हॅलो पुढे परिवार चलो बोल असं बोलतो काय होला आम्हाला इथं कसं दिसते मैं काय जाने आयला कमर घर बीता असं बोलून मैं तर बीतीची असं बोलून न काय मोठी काय असं बोलला कसं दिसते म्हणून मुलूस बीता तुका तरी सोयला मगच नाव आहे तर म्हणून तो मग सेकंड साडवा गुचा मोठी काय जागे क्या जा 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 Isa